कमेंट्स आप कर रहे थे कि जब पैराग्राफ कंप्लीट होगा तो दोबारा क्या करेंगे। तो इसमें दो तरह की बातें सामने आ रही हैं। कमेंट करा है कि हाफ मिस्टेक क्या होता है, फुल मिस्टेक क्या होता है। रेलवे में बात रही कि रेलवे में हाफ मिस्टेक लेंगे या फुल मिस्टेक लेंगे, तो इसके बारे में मैं क्लियर करना चाहूँगा। स्वागत है आपका आपके चैनल रेलवे फैन क्लब में। जैसा कि मैंने लास्ट वीडियो में आपको मैंने बताया था कि आपको A4 साइज़ का पेज मिलेगा और उसको देख के आपको कंप्यूटर पे टाइप करनी पड़ेगी। तो ये मेरे से गलती हो गई थी, मैंने ध्यान नहीं दिया, इसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा। एक्चुअली में क्या है कि जब ही सर का टाइपिंग हुआ था तभी A4 का पेज मिलता था और वो उस पर दिए थे, तो इसलिए उन्होंने बोला, गलती हुई मुझसे, मैं माफ़ी मांगना चाहूँगा उसके लिए। जैसा कि कमेंट्स बहुत सारे आ रहे थे कि जैसे कि आपने कमेंट किया कि कुछ खास नहीं पता चला है इस इंटरव्यू में, तो जो आपके डाउट्स थे, अब जैसा कि आपने ढेर सारे कमेंट किए थे कि डाउट्स क्लियर करने के लिए, तो मैंने आपके सारे डाउट्स को पॉइंट आउट किया है, अपने पेज में लिखा। और जैसा कि मैंने बोला था कि मैं पूछ के आज मंडे को बताऊंगा आपको, तो मंडे को मैंने बात करी बहुत सारे लोगों से जो मेरे जान पहचान के हैं, जिन्होंने अभी और जो भी मतलब इससे रिलेटेड जुड़े हुए हैं, उनसे मैंने बात करके कुछ आपके प्रश्नों का हल निकालने की कोशिश किया है। और तो पहला तो मैं ये पॉइंट आउट क्लियर कर देना चाह रहा हूँ कि आपको पैराग्राफ जो है वो मॉनिटर पे ही मिलेगा, ठीक है। और दूसरी बात ये रही कि आपने कमेंट करा है कि हाफ मिस्टेक क्या होता है, फुल मिस्टेक क्या होता है। तो पहले बता देना चाह रहा हूँ कि जैसे कि आपने मान लो कि आपको बॉय लिखना है, ठीक है, और बॉय उसमें B कैपिटल है, O और Y स्मॉल में है। आपने B को भी अगर स्मॉल कर दिया, बॉय हो गया, बॉय तो है लेकिन आपने कैपिटल को स्मॉल किया, ऐसे मिस्टेक हाफ मिस्टेक होते हैं। या फिर मान लो कि लिखा हुआ है कि दा गांधी, तो आपने क्या किया कि दा लिखा और गांधी लिखा, लेकिन दोनों के बीच में स्पेस नहीं दिया, तो ऐसे मिस्टेक्स को हाफ मिस्टेक्स बोलते हैं। और जो वर्ड प्रॉपरली गलत होते हैं, ठीक है, जो कि जैसे कि आपको कोई वर्ड लिखना है, उसको आपने कुछ और ही लिख दिया बिल्कुल, तो वैसे वर्ड्स आपके फुल मिस्टेक्स में आते हैं, ठीक है। तो जैसे हाफ मिस्टेक्स में आपको एक और बता देता हूँ, जैसे कि आपको मान लो कि कंप्लेन लिखना है, तो आपने O की जगह कंप्लेन के CO की जगह A लिख दिया, ये सब हाफ मिस्टेक है, ठीक है। तो ये बातें हो गई। तो रेलवे में बात रही कि रेलवे में हाफ मिस्टेक लेंगे या फुल मिस्टेक लेंगे, तो इसके बारे में मैं क्लियर करना चाहूँगा। मैंने बहुत सारे लोगों से बात किया जो इससे जुड़े हुए हैं, तो उनका ये कहना है कि अभी तक तो ऐसा रेलवे में कुछ भी लिखा करके नहीं है कि वो हाफ मिस्टेक काउंट करेंगे या फुल मिस्टेक काउंट करेंगे। लेकिन क्या है कि जैसे कि एग्ज़ाम कंडक्टिंग अथॉरिटी हमारी TCS है, ये तो हम लोग को सबको पता है। तो क्या है कि TCS ने, और SSC का भी एग्ज़ाम TCS कराती है, और आपको पता है कि SSC का जो टाइपिंग टेस्ट होता है उसमें हाफ मिस्टेक और फुल मिस्टेक लिया जाता है, ठीक है। तो हाफ मिस्टेक जो होता है वो फुल मिस्टेक का आधा होता है, ठीक है, मतलब कि 2 हाफ मिस्टेक करते हैं तो 1 फुल मिस्टेक लिया जाएगा। लेकिन ये हम मान सकते हैं कि TCS कंडक्ट करा रही है तो मे बी वो कर सकती है, लेकिन ये हम मान के नहीं चलेंगे कि हो सकता है, क्योंकि रेलवे ने कहीं भी ये क्लैरिफाई नहीं किया है कि वो हाफ मिस्टेक और फुल मिस्टेक का लेने वाली है। तो आप यही मान के तैयारी करिए कि हाफ मिस्टेक जैसी कोई चीज़ नहीं होती है और फुल मिस्टेक चीज़ होती है। जो भी होगा वो फुल मिस्टेक होगा। तो आप तैयारी इस तरह से करिए, अपनी एक्यूरेसी इस तरह से बनाइए ताकि आप मिस्टेक कम से कम कर सकें, ताकि आपका सिलेक्शन पक्का हो सके, ठीक है। तो और दूसरा बात क्या है, कमेंट्स आप कर रहे थे कि जब पैराग्राफ कंप्लीट होगा तो दोबारा क्या करेंगे। तो इसमें दो तरह की बातें सामने आ रही हैं दोस्तों, मैं दोनों बात क्लियर कर देना चाहता हूँ आपको। कि कहीं तो ये बातें आ रही हैं कि दोबारा जब या तो आपको जो स्ट्रोक्स मिलेंगे वो 1600 से 1800 के स्ट्रोक्स मिल सकते हैं। कहीं कहीं पे क्या होता है कि पैराग्राफ रन करते रहता है, मतलब आप लिखते जाएंगे और पैराग्राफ आगे बढ़ते जाएगा। तो इसमें क्या है कि अगर नॉर्मली अगर पैराग्राफ 1600 का या 1800 का आता है और वो आप लिख लेते हैं, तो अगर आपको दोबारा लिखने का मौका मिला तो आप इंटर मार के, स्पेस मार के उसको दोबारा लिख सकते हैं, ठीक है। उसको आप दोबारा चालू कर दीजिए लिखने के लिए, अपना वहाँ से रुकना नहीं है। और दूसरा केस ये भी हो सकता है दोस्तों कि जैसे आपने 1800 लिख दिया तो वहाँ पे फिर वो स्टॉप हो जाए और आपको अगर पहले टाइपिंग कर दिया तो आपको बैठना पड़ जाए। तो इस बारे में बिल्कुल क्लियर कट तो इन्फॉर्मेशन नहीं मिली है, लेकिन आप यही मान के चलिए कि आपको जो है उस पैराग्राफ को दोबारा लिखना है और आप उस तरह से तैयारी करिए। हाँ, और एक आपने बहुत सारा कमेंट किया हुआ है कि टाइपिंग वर्ड हाईलाइट होंगे या नहीं होंगे। तो दोस्तों अभी तक जिससे मैंने बात करी है तो उन्होंने बोला है कि हाँ, टाइपिंग जो वर्ड्स रहेंगे वो येलो कलर के रहेंगे, आपको जो पैराग्राफ मिलेंगे वो येलो कलर के रहेंगे, और जब आप उसको टाइप करके कंप्लीट कर लोगे तो वो रेड हो जाएगा अगर आपने उसमें गलती करी है, और वो ग्रीन हो जाएगा अगर आपने सही लिखा है। तो दोस्तों इस पर हम मान के चल सकते हैं कि हाईलाइट होगा,
क्योंकि जिससे मैंने बात करी है तो उन लोगों ने से तो यही बताया है कि हाईलाइट होगा। ठीक है दोस्तों। तो और नेक्स्ट है कि जो सबसे आपने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करा हुआ है, तब से मैंने बहुत सारा देखा मैंने मैसेज कि हिंदी के में हिंदी फ़ॉन्ट के लिए आप बहुत परेशान है कि हिंदी फ़ॉन्ट में कीबोर्ड कौन सा मिलेगा। तो हिंदी फ़ॉन्ट में दोस्तों मैंने बात करी तो उसमें पता चला ये कि आपको रेमिंगटन भी मिल सकता है और इंस्क्रिप्ट भी मिल सकता है। ठीक है। तो आप हिंदी में दोनों अपना मतलब ज़्यादा अंतर तो होता नहीं है दोस्तों, थोड़ा बहुत अंतर होता है। तो आप ऐसा तैयारी करिए कि आप दोनों में कंफर्टेबल रहें, और जब भी आप वहाँ पे जाएंगे तो आपको 2 मिनट का आपको मिलेगा हाथ बैठाने के लिए। उस दरमियान आप अपना जो है टाइपिंग का जो कीबोर्ड के साथ फैमिलियर हो जाइए अपना देख के, और इसके लिए परेशान होने की बात नहीं है दोस्तों। अच्छे से आप तैयारी करें और आराम से निकलेगा। बस टाइपिंग का जो है प्रैक्टिस करते रहें दोस्तों, प्रैक्टिस जो है वो ज़रूरी है। और ये तो फिर जो आपने जो मेन था कि रेमिंगटन मिलेगा या फिर इंस्क्रिप्ट मिलेगा, तो इसका प्रॉपरली हम कुछ नहीं कर सकते। आपके सेंटर पे जाने के बाद ही आपको पता चलेगा कि क्या मिलने वाला है आपको दोस्तों। ठीक है। तो आप प्रॉपरली तैयारी करें, ऐसा कि कोई भी मिल जाए हमको कीबोर्ड तो हमको एग्ज़ाम निकालना है अपने बेस्ट एक्यूरेसी के साथ, और कैसे भी क्लियर करना है। ठीक है दोस्तों। तो इस वीडियो में मैंने सब कुछ बता दिया आपको, जो भी आपके डाउट्स थे, और बहुत भाइयों ने कुछ गालियाँ भी लिख दी हैं, तो उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद मैं बोलना चाहूँगा उनको कि कुछ जब आप करते हैं तो गालियाँ भी ज़रूरी हैं। ठीक है। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत दोस्तों।